An atmosphere of chaos was created due to carbon monoxide gas leakage in the hot strip mill of Bokaro steel plant. This gas is fatal. It is being told that this accident happened due to the negligence of PSL plant officials. However, as soon as the news was received, many officials of PSL management reached the spot. On the other hand, according to the news received quoting sources, 3 laborers have been injured in this incident, who are in an unconscious state, and they have been admitted to Bokaro General Hospital for treatment. Although officials have not confirmed this, after the incident, an atmosphere of panic was established and all the people and workers ran out of the plant. As soon as the news was received, many top officials reached the spot and continuous efforts were made to control it. After much effort, the situation was brought under control. क्या हुआ है प्लांट में? प्लांट में सर गैस लीकेज है। कहाँ गैस लीक है? हॉट स्टीम में। तो कैसे लीक हुआ, क्या कुछ पता है? वो आदमी काम में मतलब कर रहा था, वो तो मालूम नहीं कर सकते हम, मतलब कुछ मतलब लेकिन एकाएक मैंने अधिकारी मौके पर पहुंच चुके हैं? हाँ तो पहुँचे। क्या नाम है तुम्हारा? मेरा कैलाश में हुआ है। हॉट स्टीम में लगे दो फर्नीचर में। क्या हुआ है? वो गैसिंग में फट गया, गैसिंग वाला। कैसे फटा, कुछ जानकारी है? फंस गया, कुछ होगा, नट बोल्ट में कुछ होगा, कमी होगा। अधिकारी पहुंच चुके हैं? हाँ, अधिकारी पहुंचे तुरंत और उसको जहाँ मेन गैस जहाँ है वहाँ पर फोन चला गया है, वहाँ बंद हो गया होगा। तो हम लोग का सबको बोला कि तुम लोग सब बाहर निकल जाओ, भागो तुम लोग अभी। हम लोग जो इधर उड़ते हुए देखे गए ना, सब लोग भागते आए, दौड़ते आए और बाहर निकल गए। क्या नाम हुआ आपका? मेरा मोहन महतो। क्या वजह फटा है? लगभग 9:40 9:45 मिनट। क्या स्थिति बनी हुई है अभी? वो बहुत गंभीर स्थिति है। गंभीर स्थिति है। वहाँ से कोई घायल भी है क्या? घायल बेहोश हो गया। 4 आदमी हम देखे थे, 4-5 आदमी ऐसे। 4-5 आदमी बेहोश है। अपना नजर से हम देखे। और कितने होने की सूचना है? वो तो हम नहीं कह सकते, हम लोग तो भाग गए। हम लोग सामने फट रही है, हार्डनेस में टूटा।